दोस्तों, जब ये मजदूर यहाँ काम कर रहा था तभी पीछे से दूसरा मजदूर आकर छत पर फावड़े को मारता है तो वहाँ से एक बैग गिरता है। तभी ये पूछता है ये बैग कहाँ से आया, तो वो बताता है कि यहाँ ऊपर टंगा हुआ था, आओ देखते हैं इसके अंदर क्या है। तो जब वो उस बैग को खोलकर देखते हैं तो वो बैग लाखों डॉलर से भरा होता है। फिर ये मजदूर बोलता है इनका आधा आधा हिस्सा कर लेते हैं, पर वो उसे हिस्सा देने से मना कर देता है और उन दोनों में झगड़ा हो जाता है। तभी उनका ठेकेदार वहाँ आता है और वो उसको बताते हैं ठेकेदार साहब इसे लाखों डॉलर से भरा हुआ बैग मिला है। फिर वो ठेकेदार बोलता है अच्छा मुझे भी तो दिखाओ। फिर वो उनको देखकर सोचता है कि इन बेवकूफों को क्या पता डॉलर कैसे होते हैं, तो वो उनको झूठ बोल देता है कि ये तो नकली डॉलर है और ऐसा बोलकर वो उस बैग को वहाँ फेंक कर मजदूरों को बाहर ले जाता है और जाकर मालिक को बोल देता है कि मुझे अब यहाँ काम नहीं करना, ऐसा बोलकर वहाँ से आ जाता है। फिर वो मालिक उन मजदूरों से पूछता है इससे क्या हुआ, कोई लॉटरी लग गई क्या? तो वो बोलते हैं पता नहीं साहब। इतनी देर में वो ठेकेदार वहाँ आकर उस बैग को खोलता है तो बैग में से सिर्फ डॉलर की फोटो निकलती है और बैग में तो सिर्फ घास फूस होता है। दरअसल ये दोनों मजदूर ठेकेदार को सबक सिखा रहे थे।